बच्चों इस तरह का सवाल बनाना बिल्कुल आसान है। दिया 1/5 प्लस √3 के हर का परिमेयीकरण करना, यानी परिमेय संख्या ज्ञात करना। बच्चों कुछ नहीं करते, नीचे वाली वैल्यू का बस साइन बदल के स्क्वायर कर देते हैं। अगर इसका साइन बदलेंगे 5 का स्क्वायर करेंगे 5, प्लस है तो माइनस 3 √3 का स्क्वायर करेंगे बच्चों, तो ये बटे में है तो बटे में लिखेंगे, 5 का करेंगे तो 25, इसका करेंगे तो 3 आ जाएगा बच्चों, और इसका बस माइनस बदल के ऊपर लिख देते हैं, यानी 5 माइनस √3, यानी इसका आंसर हो जाएगा 5 माइनस √3 बटे 22। कितना हो जाएगा बच्चों? 22। यही हमारा क्या हो जाएगा? आंसर। इसका आंसर हमें बच्चों कमेंट बॉक्स में बताइए कितना होगा।